अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं फ़िज़र हयात और आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। और जो हम आज की वीडियो बनाने जा रहे हैं ये है गोट फार्मिंग के रिलेटेड। इसमें हम आपको बताएंगे कि आपने जब गोट फार्मिंग करनी है तो आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और इसका जो शेड बनना है ये किस तरह से बनना है, इनके क्या तरीक़ेकार हैं और इसकी कितनी अक़साम है। तो चलिए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो व्यूअर्स, इनका जो शेड है वो आप मुख्तलिफ़ तरीक़ों से बना सकते हैं। जो इन फार्मर ने बनाया है ये बम्बू यानी कि बांस, सिरकी और शापर यानी कि ये मोमी कागज़ से बनाया हुआ है, देख सकते हैं आप यहाँ पे। तो इन्होंने क्या किया है कि ये आप तरतीब देख सकते हैं कि ये इस तरह से इन्होंने बांस लगाए हुए हैं, दीवारें हैं जो इसकी वो भी इस तरह से है, और ये इन्होंने बांस के ही पिलर लगाए हुए हैं। ऊपर ये देख सकते हैं सिरकी है। तो व्यूअर्स, ये सबसे आसान और कम खर्चे वाला जो है ना वो शेड है। अगर आप चाहें तो इसकी जो दीवारें हैं वो पक्की ईंटों से बना सकते हैं, छत बम्बू से बना सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि आपके पास कितनी इन्वेस्ट है और आप किस तरह से बनाना चाहते हैं। इसका ये बेनिफिट है कि ये सर्दियों में जब इसको आप सर्दियों में भी यूज़ कर सकते हैं और गर्मियों में भी। जब सर्दियों में यूज़ करेंगे तो आपको सिर्फ एक शापर यानी कि मोमी कागज़ इसकी चार दीवारी के साथ और छत के ऊपर डालना पड़ता है। मगर जब गर्मियाँ आ जाती हैं तो साइडों पे जो आपने शापर लगाना है आप उसको उतार देंगे तो फिर गर्मियों में ये हवादार बन जाएगा। और इसकी जो लंबाई तकरीबन इन्होंने रखी है 55 फीट के लगभग है, और जो इसकी जो विड्थ है वो तकरीबन 16 फीट के लगभग है। तो ये 100 बकरी के लिए काफ़ी है। आप यहाँ से देखें कि इन्होंने इसका जो छत बनाया है वो तकरीबन 10, 8, 9 फीट के लगभग है तकरीबन। और ये देखें इन्होंने ये लोहे की तारों और ये वाशल हैं, कील हैं, इनकी मदद से इसको मजबूती के साथ गाड़ा हुआ है। और ये देखें इसके ऊपर फिर सिरकी है, सिरकी के ऊपर शापिर है जो इसे हवा भी नहीं अंदर आने देता है और बारिश वगैरह के लिए भी मुफीद है। तो बांस और बम्बू के मुख्तलिफ रेट हैं, तो इसकी मार्केट आपके अपने इलाके के हिसाब से इसके रेट मुख्तलिफ होते हैं। मगर जो बड़ी मार्केट है वो लाहौर में है, और इन फार्मर के बकौल भी इन्होंने लाहौर से मंगवाए हैं। और तकरीबन इस तरह के इन्होंने ये 2 शेड बनाए हैं, और तकरीबन इसमें जो टोटल जो अखराजात हैं वो 1 लाख के लगभग। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको छत का थोड़ा सा व्यू दिखाता हूँ। देखें सिरकी के ऊपर ये शापर है, शापर के ऊपर इन्होंने दूसरी लकड़ियाँ वगैरह, यहाँ ये मकई है सूखी हुई वो डाली हुई है ताकि ये हवा के साथ इस पर कोई ज़्यादा असर ना हो। फिर इसके साथ ये देखें ये स्ट्रिंग यानी कि ये रस्सियों की मदद से इन्होंने अपनी पूरी तसल्ली की हुई है। और ये देखें ये सिरकियाँ ये नीचे फेंक देते हैं जब रात के टाइम, और जब इसको नीचे फेंकते हैं तो ये सिरकी इस तरह से हो जाती है। और ये अच्छा शेड है। मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ कमेंट्स करेंगे कि ये अच्छा नहीं है, मजबूत नहीं है, मगर ये आपकी इन्वेस्ट पे डिपेंड करता है कि आपके पास कितनी इन्वेस्ट आप करना चाहते हैं। लाख रुपए में तो आप जानते हैं कि 4 दीवारी भी नहीं कर सकते आप, मगर इन्होंने पूरा मुकम्मल बम्बू से ही जो है ना शेड को कंप्लीट कर लिया। ये देखें ये नया है, ये भी बना रहे हैं इसको। बहुत ज़्यादा आपको शेड पे इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ये आप पे डिपेंड करता है। आप चाहें तो इसको ईंटों के मदद से ही बना सकते हैं। ये जो बना 4 दीवारी है इसको ईंटों की मदद से भी आप बना सकते हैं। इसके पिलर भी आप ईंटों के बना सकते हैं। ये आपकी इन्वेस्ट पे डिपेंड करता है। अगर आपके पास 1 से 1.5 लाख आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर ये तकरीबन 200 गोट यानी कि 200 बकरियों के लिए
ये इस तरह का शेड काफ़ी है। एक ये पोर्शन है और दूसरा जो तैयार है वो मैंने आपको भी दिखाया था, अब ये जो बनाया हुआ है। तो व्यूअर्स आप ये देखें कि जो मेन बांस है उसको तकरीबन 2 से 3 फीट जो ज़मीन में गाड़ा गया है, फिर उसके गिर्द सीमेंट बजरी, और आप ये तरतीब देखें, इन्होंने माशाल्लाह बहुत ही अच्छे तरीके से तरतीब इसको दिया है। इसकी जो कंस्ट्रक्शन है बहुत ही अच्छी है, इसको आप भी कर सकते हैं। ये कोई बहुत ही महारत वाला काम नहीं है। ये जो बना रहे हैं ये खुद इन्होंने बनाया है और ये इन्होंने कहीं से भी नहीं सीखा। तो इन्होंने बताया कि हमने भी 1-2 वीडियो इस तरह की पहले देखी हुई थी, तो फिर हमने खुद ही अंदाज़ा इसका लगा लिया। तो आप देखें, आपको इस तरह से ये कील लगाना पड़ेंगे। ये वाशल हैं, कील वाशल की मदद से और तार की मदद से ना। मगर जब भी आपने इसको बनाना है तो इनकी जो बांस है इनके गिर्द ज़्यादा फासला नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये जानवर सींग वगैरह से इनको उतारने की कोशिश करते हैं। अगर इनमें इनका जो सर है वो उसकी गुंजाइश हो तो फिर शायद इनको नुकसान हो सकता है। तो व्यूअर्स आप ये देखें, इसका जो इन्होंने कमरा है, इसका जो शेड है वो ज़मीन से तकरीबन 1.5 फीट इन्होंने इसको ऊंचा रखा है। फिर वो रेत इसके ऊपर फेंकेंगे। रेत को फेंकने का, ऊपर डालने का ये मकसद होता है कि जगह नरम हो जाती है और ये आराम करने के लिए बहुत ही मुफीद होती है ये। और गर्मियों में ये ठंडी भी होती है, ठंडक महसूस होती है। आप ऊपर तकरीबन 4 से 5 इंच जो है ना ऊपर इसके रेत डालें। तो मैंने आपसे यही जो है ना डिस्कस की है कि ये तकरीबन 200 बकरियों के लिए काफ़ी है और इसकी जो लंबाई है वो तकरीबन 110 फीट लंबाई है और इसकी जो चौड़ाई है वो तकरीबन 16 फीट तक है। तो ये 200 बकरियों के लिए काफ़ी है। और इसके साथ आप इनकी जो नर्सरी के लिए इससे छोटा एक और कमरा बनाएं, इसी तरह का शेड बना लें। तकरीबन उसकी भी आप विड्थ जो है वो 10 से 20 फीट रख लें और चौड़ाई उसकी 16 फीट रख लें नर्सरी के लिए। तो व्यूअर्स मैं अब आपको इनकी खुरलियों की जो स्ट्रक्चर है वो बताता हूँ। तो ये बहुत ही सादा तरीके से हैं, मुश्किल नहीं है। तो आप ख़ुद चाहें तो इसको ख़ुद भी बना सकते हैं और ये ज़्यादा महंगी नहीं बनती। तो इसकी जो लंबाई और जो चौड़ाई है वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मगर जो ये आप खुरली देख रहे हैं इसकी जो लंबाई है वो तकरीबन 7 फीट है और इसकी जो चौड़ाई है वो तकरीबन 2.5 फीट है। तो आप इसको अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो अगर आप ख़ुद चाहें तो ख़ुद भी बना सकते हैं इसको। अगर किसी तरखान से बनवाना चाहें तो उससे भी बना लें। अगर ख़ुद बनाएंगे तो आपके इसके जो अखराजात हैं वो आपके बच जाएंगे। तो इसकी जो इस पे जो ख़र्चा आना है आपका, अगर आप ख़ुद बनाते हैं तो ये 2500 में आप इसको तैयार कर सकते हैं। अगर किसी से बनवाएंगे तो फिर तकरीबन 3000 से 3500 रुपये में। और आपको 100 बकरियों के लिए कम से कम 15 से 20 इस तरह की जो है ना खुरलियाँ होनी चाहिए आपके पास। और एक अच्छी बात यह है कि इन्होंने 7 देसी मुर्गियाँ रखी हैं ताकि इनमें जो कीड़े मकोड़े हैं, जो जितने भी जरासीम चिचड़ियाँ वगैरह इनको लगती हैं, उससे ये बचाव के लिए, क्योंकि इस तरह के कीड़े मकोड़ों को मुर्गियाँ खा जाती हैं। इसको ये ऊपर इन्होंने बांस की स्टिक लगाई हैं। इसके साथ जो है ये फटी है जो यानी कि इस लकड़ी की बनी है। तो ये देखें, ये इसकी चार दीवारी जो उन्होंने बनाई है लकड़ी की, यानी कि जो हम इसको पंजाबी में फट्टा भी बोलते हैं। तो आप इसको इसकी मदद से, और नीचे जो इसका फर्श है खुरली का, ये देखें ये भी लकड़ी का।
तो व्यूअर्स ये बहुत ज़्यादा आपको इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, और तकरीबन 100 बकरी के लिए मैं बता रहा हूँ कि आपको 15 से 20 इस तरह की खुरलियों की ज़रूरत है। और ये बहुत ही सादा तरीके से बनाई गई हैं, कील और लकड़ी और ये साथ बांस, ये बांस की स्टिक ऊपर लगाई हैं ताकि ऊपर बकरियां चढ़ ना सकें, अब पाँव से ख़राब ना करें इसको, इसमें पेशाब वगैरह ना करें। तो व्यूअर्स मैंने आपको ये एक तरीका बताया कि आप इस तरीके से भी अपने गोट फार्मिंग का जो शेड बना सकते हैं। इसके मुख्तलिफ़ तरीके हैं और जो दूसरे तरीके इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। तो ये आप पे डिपेंड करता है आपने कितना इन्वेस्ट करना है, आपके पास कितनी इन्वेस्ट है। तो इस पे बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप ज़्यादा इन्वेस्ट करनी है तो इनकी खुराक और जो है इनकी जो आपने नई बकरियां लेनी हैं, जो छोटी लेते हैं तो उनके मुख्तलिफ रेट होंगे। मगर ये जो मेरी वीडियो है आज सिर्फ शेड बनाने के ऊपर थी, तो ये इसी पे जो है ना मैं आपको सारी डिटेल दी है। अगर किसी को इसमें बारे में कंफ्यूजन हो तो वो ज़रूर कमेंट्स करे, या इसका बनाने का तरीके से अगर क्लियर नहीं है तो वो भी कमेंट्स करें, हम इंशाल्लाह उसको ज़रूर उसकी रहनुमाई करेंगे। और मुमकिन हुआ तो इंशाल्लाह फार्मर से भी डायरेक्ट रब्ता करवाएंगे आपका कि उन्होंने इसको किस तरह से बनाया, इस पे जो है इन्वेस्ट कितनी से आप कितना बना सकते हैं। तो उन बकौले फार्मर के कि ये तकरीबन 1 लाख रुपया इसके शेड बनाने का इनका ख़र्चा है। तो मैं ऐसा बता चुका हूँ कि ये किस तरह से बनाया, इसकी स्ट्रक्चर किस तरह की है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगी। तो इसी के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ फ़ी अमानुल्लाह।